गाइस आज ना हम स्काई शॉट जलाने जा रहे हैं। ये हमें 20 रुपये का एक पड़ा है, इसकी हम टेस्टिंग कर रहे हैं, देखते हैं कैसा है। इसको हम जलाने जा रहे हैं। गाइस आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। गाइस वो सही से जला नहीं था, अब दूसरा जला रहे हैं, अब इकट्ठे 2 जलाएंगे।